भाई अभी हम लोग गांव में यार अभी आई थी आंधी, और अभी देखो कितना प्यारा मौसम भाई, कितना प्यारा मौसम हो चुका है भाई आंधी जाने के बाद। भाई बहुत सुंदर भाई। देखो बैक कैमरे से दिखाता हूँ भाई, ये देखो भाई, बहुत तगड़ा मौसम है। इतना प्यारा मौसम हो चुका है भाई अब यहाँ का। यार गांव में ही मज़े हैं भाई। आंधी जाने के बाद हम दोनों आ चुके हैं खेत पे। चलो ये बेटा एक, इसको देख लो। चलो आगे दिखा दें भाई।